शीर्षक तोता और कबूतर 40 सेकंड की कहानी। एक बार की बात है, एक तोता और एक कबूतर जंगल में अच्छे दोस्त थे। तोता हमेशा बोलता रहता था, मैं सबसे तेज हूं। कबूतर मुस्कुराता और कहता, तत यह समझदारी से ज्यादा जरूरी है। एक दिन दोनों ने पेड़ पर आम तोड़ने की शर्त लगाई। तोता बिजली की तरह उड़ा, पर एक पत्ते में अटक गया। कबूतर धीरे से उड़ा, सोच समझ के, और आम तोड़ लाया। तोता शर्मिंदा हुआ। कबूतर बोला, तेजी जरूरी है, लेकिन सोच समझकर चलना और भी जरूरी है। सीख, ज्ञान और धैर्य जीत दिलाते हैं, ना कि सिर्फ तेजी।